हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा दोस्तों कि अगर आपको व्हाट्सएप पर कोई भी वॉइस मैसेज आता है दोस्तों, या फिर आप किसी को सेंड कर रहे हैं दोस्तों और उस वॉइस मैसेज का आवाज़ नहीं आ रहा है, तो आप उस आवाज़ को कैसे ठीक कर सकते हो। ठीक है, ये देख लीजिए, ये मेरा वॉइस मैसेज है दोस्तों, इसमें कोई भी आवाज़ नहीं आ रहा है। ठीक है, तो इसे कैसे ठीक किया जाए, चलिए आज के इस वीडियो में हम सीखते हैं। आपको क्या करना है, सबसे पहले आपका जो व्हाट्सअप है दोस्तों, व्हाट्सअप को प्ले स्टोर से आप अपडेट कर लीजिए दोस्तों। कई बार क्या होता है दोस्तों, हमारा जो व्हाट्सअप है दोस्तों वो अपडेट नहीं होता और उसके कारण भी ये प्रॉब्लम होता है दोस्तों। ठीक है, तो आप सबसे पहले प्ले स्टोर में आके व्हाट्सअप सर्च कीजिए और देख लीजिए आपका व्हाट्सअप में कहीं अपडेट तो नहीं है। आप देख सकते हो मेरा यहाँ पर व्हाट्सअप पर अपडेट आया हुआ है। तो आप सबसे पहले आप अपना व्हाट्सअप को अपडेट कर लीजिए। ठीक है, यहाँ से आप व्हाट्सअप अपडेट कर लीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है दोस्तों, यहाँ से आप बैक कर दीजिए। अपडेट करने के बाद बैक करने के बाद आपको सेटिंग को ओपन कीजिए। ठीक है, तो मैं आपको सेटिंग में लेकर चलता हूँ दोस्तों। आपका फ़ोन में जो सेटिंग है, सेटिंग को ओपन कर लीजिए। उसके बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस तो होगा। आपको यहाँ पर क्या करना है दोस्तों, एक ऐप्स का नाम से सेटिंग होगा दोस्तों, ये वाला। यहाँ पर देखिए, आपको ये वाला ऑप्शन को खोलना है दोस्तों। ठीक है, जैसा आप खोलिएगा, यहाँ पर आपको पूरा जितने भी फ़ोन में आपका एप्लीकेशन होगा यहाँ पर शो कर जाएगा। ठीक है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर व्हाट्सअप को देख लेना दोस्तों, व्हाट्सअप कहाँ है। तो मैं यहाँ पर व्हाट्सअप देख लेता हूँ। व्हाट्सअप नीचे होगा दोस्तों। ठीक है, और ये रहा दोस्तों, ये मुझे व्हाट्सअप मिल गया। व्हाट्सअप पर क्लिक करना है। जैसा आप क्लिक कर दीजिएगा, सबसे पहले आपको जो करना है, यहाँ पर देखिए दोस्तों, फोर्स स्टॉप, इसके ऊपर क्लिक करके इसे ओके कर देना है। ये कर लीजिए। ये करने के बाद आपको यहाँ पर देखिए दोस्तों, परमिशन का ऑप्शन मिल रहा है। आपको परमिशन में जाना है। परमिशन में आने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर जो भी कैमरा है दोस्तों, कैमरा का परमिशन देख लीजिए, कॉन्टेक्ट का देख लीजिए, और सबसे जो मेन बात है दोस्तों, ये जो माइक्रोफोन है ये वाला। ठीक है, आपको माइक्रोफोन को ओपन करना। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर देखना है दोस्तों, कहीं यहाँ पर डोंट अलाउ में तो सेलेक्ट किया और नहीं हो दोस्तों। अगर डोंट अलाउड में ये ट्रिक मार्क लगा हुआ रहेगा तो आपको यहाँ पर मैसेज में कोई भी आवाज़ सुनाई नहीं देगा दोस्तों। ये यहाँ से माइक बंद हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, माइक्रोफोन परमिशन। ठीक है, तो यहाँ पर अलाउ कर लीजिए और उसके बाद आप अपना व्हाट्सएप पर जाकर वॉइस मैसेज सुनिए दोस्तों। आपको वॉइस मैसेज का आवाज़ ठीक हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है, वीडियो पर लाइक कीजिए एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। फिर